You are watching Odisha's first fishing channel. Please watch and enjoy. Don't forget to subscribe this channel. नमस्कार फ्रेंड्स, आज पारादीप फिशिंग हार्बर रे आमे बड़ माछ सब देखिबा। टाइम टू टाइम माछ तो एमती भी गोटे गोटे धरा जाए जोटा गोटे क्विंटाल रु ऊर्ध्व भी मध्य होता है ओजन ले, किंतु आज आम जो माछ देखा ताठू ओजन ले खूब छोट छोट माने क्विंटाल तुलन में खूब कम 20 केजी रु 30 केजी भितर मैक्सिमम माछ रही एवं विभिन्न भेराइटी प्रकार माछ अच्छा। तेबे ए माछटी को प्रथम जो माछटी आप देखते माछटी को ओडिया रे मगर माछ कहते एवं यहाँ हूँ सार्कर एक प्रजाति माछ खूब टेस्ट यहाँ साधारणतः बाहर कंट्री को एक्सपोर्ट करा जाए माछ। तेबे ए टूना माछ तुलन में माछर रेट खूब कम था। माछ देखा जमी खूब सुंदर एवं टेस्टी एबे जो माछटी आप देखुं माछटा हूँ पारा माछ ओडिया कहते पारा माछ। विभिन्न लोकेशन विभिन्न आंचलिक जगार माछ विभिन्न नाम अलग करण रही। साधारणतः ये टूना प्रजातिर माछ यहाँ ये माछर रेट पाखापाखि टूना फिश रेट भली सामान रोचे माछ खूब टेस्ट। ये माछ ओडिशा सहित बेसी आमर बांग्लादेश बा पश्चिम बंगरे दिल्ली मार्केट में माछ को देखी। ये माछर चाहिदा खूब अधिक अच्छी साधारण मार्केट रे। दर्शक बंधु पुणी शेष में मागिबार समय आपको किसी अधिक किसी मागू आम एति केवल मागुचे वीडियो लाइक करूँ, चैनल जो प्रथम करते सब्सक्राइब करते और साइड में बेल आइकन प्रेस करूँ। जब आपने वीडियो फेसबुक पेज माध्यम पेज को लाइक करके भूलु ना। धन्यवाद। पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे।